गियर बॉक्स निकाल लिया है टूटा वाला। अब इसमें नया गियर बॉक्स फिट करेंगे। आराम से फिट कर देंगे इसको, ऐसे बैठा देंगे और ऐसे बैठ जाएगा। फिर इसके सारे पेंच लगा देंगे। रिंच पाना या गोटी से इसको टाइट कर लेंगे। आपके पास जो भी हो उससे कर लेना। अच्छे से टाइट कर देंगे इसको। चारों नट अच्छे से टाइट कर देंगे। ये अच्छे से टाइट हो गया। अब आगे की फिटिंग करेंगे। इसकी मोटर भी फिट कर देंगे।